गांव वाले। भूतिया कहानी। गांव वाले कहानी एक छोटे से गांव की है जहां एक रात बहुत बड़ी तेज बारिश हो रही थी। गांव के लोग अपने घरों में सुकून से सो रहे थे, लेकिन कुछ अजीब घटनाएं शुरू हो गईं। एक संतान की आवाज सुनाई देने लगी जो किसी भयानक चीख पूरी गांव को भयभीत कर रही थी। लोगों ने सोचा कि शायद कोई बड़ा जानवर या शायद किसी ने दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति की मदद की होगी। उन्होंने जल्दी से अपने घरों से बाहर निकला, लेकिन कोई भी व्यक्ति या जानवर नहीं दिखाई दिया। गांव में सबका मन भयभीत हो गया और लोग एक दूसरे से डरकर चुपचाप अपने घरों में लौट आए। कुछ देर बाद एक अन्य आवाज सुनाई देने लगी जो गांव के पास एक पुराने छोटे मंदिर से आ रही थी। यह आवाज अत्यंत भयानक थी, जैसे कि कोई आत्मा गांव के ऊपर राज कर रही हो। गांव के पुराने बुजुर्ग बताते थे कि यह आवाज वहां के भूतों की है जो गांव के लोगों के बीच आते हैं और उन्हें डराकर उनका बदला लेते हैं। लोग गांव को छोड़कर अन्य स्थानों में भागने लगे, लेकिन उनका भय और डर उनके साथ चला गया।